नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त प्रवीण कुमार एक बार फिर उपस्थित हूँ। दोस्तों, इस समय भयंकर जो है शीत लहर का मौसम चल रहा है। आप देख रहे हैं इधर हर जगह, हम पहली बात तो गांव में हैं और हर जगह जो है बढ़िया एकदम कोहरा और ठंड बहुत ही प्रबल तरीके से पड़ रही है। कुछ ही दिन ठंड पड़ती है, इसका भी हम लोगों को आनंद लेना चाहिए। बहुत लोग तो इस समय जो है अन्य हिल स्टेशनों पर जाते हैं आनंद उठाने, तो हम लोग तो इसी का आनंद लेते हैं। तो इसी में दोस्तों, जो आजकल एक सर्दी जुकाम की बहुत समस्या रहती है, क्योंकि मौसम भी ठंड शीत का होता है। तो इसमें हम लोग एक देसी जड़ी बूटी का प्राय प्रयोग करते हैं। उसका आपको भी मैं पहचान करा देता हूँ, उसको आप लोग सभी लोग जानते होंगे। लेकिन दोस्तों, उसके एक चीज़ मैं आपको ऐसी बताऊँगा, उसकी दो वैरायटियाँ होती हैं। तो पहली मैं आपको उसके पौधे की पहचान करा देता हूँ। इसका काढ़ा भी ले सकते हैं, इसको सुखा कर भी रख सकते हैं, गुड़ के साथ सूखा हुआ ले सकते हैं। ये दोस्तों कुकरौंदा, देखिए इस तरीके का कुकरौंदा होता है ये। इसकी जो है एक लिंक मैंने जो है इसकी पहले पूर्व में वीडियो बनाई थी, तो उसका आई बटन में भी दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। ये कुकरौंदा दोस्तों, इसको चाय में भी डाल के पिया जा सकता है पत्तियों को, इसकी सर्दी जुकाम की समस्या और इसके साथ और भी बहुत सारी जो है समस्याओं में काम करे जाके। लेकिन मुख्य रूप से सर्दी जुकाम इस समय सीजन चल रहा है, उसमें इसका प्रयोग हम कर सकते हैं। और दोस्तों, ये खेत किनारे लगा हुआ है, कहीं कहीं रह गया, बाकी तो औषधियाँ इतनी खेतों में पड़ती हैं कि उसकी सारे जो है काफ़ी जो है औषधियाँ नष्ट हो गई हैं एक तरीके से, कहीं कहीं मिल जाती हैं यहाँ पे। और जो है इसी में दोस्तों कुकरौंदा का एक देखिए, इस समय काफ़ी सारी जैसे मकोए लगी हुई है, लीवर के लिए टॉनिक है। ये भी कुकरौंदा का एक प्रकार। लेकिन जो है एक आपको कुकरौंदा सफ़ेद, ये देखिए जैसे ये कुकरौंदा है, इसी में देखिए काला काला इसमें, और इसी के जस्ट बगल में इसकी दूसरी वैरायटी खड़ी हुई है। अगर ये कहीं मिल जाती तो और उत्तम होती है वाली। ये सफ़ेद है, देखिए इसमें सफ़ेद ऊपर सेम उसी प्रकार से होगा। देखिए तना भी इसका सफ़ेदी लिए हुए, पत्ते भी सफ़ेद, और इसी के जस्ट बगल में आप देखिए ये भी सेम उसी तरीके से। इसकी दोनों प्रजातियाँ यहाँ पर लगी हुई हैं। इसकी देखिए, इसकी पत्तियाँ सेम लगभग सब, पूरा पौधा सेम, लेकिन बस इसमें जो है ऊपर कालापन लिए हुए। ये जो है इसकी दूसरी प्रजाति, दोनों देखिए एक साथ। ये वाली बहुत दुर्लभ है, ये कहीं कहीं मिलती है और ये अति उत्तम होती है। काम ये भी करेगा, लेकिन इतना जितना बढ़िया काम ये करेगा उतना शायद ना करे, क्योंकि इसका अलग चीज़ों में वो होगा। लेकिन सर्दी जुकाम के लिए हमारे यहाँ जो है गांव घरों में भी इस वाले कुकरौंदे का प्रयोग ज़्यादा किया जाता है, और नहीं मिलता तो इसका भी कर लिया जाता है। तो दोस्तों, मैंने कुकरौंदा के विषय में आपको दो वैरायटियों की पहचान कराई। बाकी इसके फ़ायदे हम लोग नेट से, क्रोम से, अन्य वीडियोज़ के माध्यम से लिखते हैं। लेकिन जो है मेरा दोस्तों जो मुख्य उद्देश्य रहता है, पौधों की वैरायटियाँ, जो देसी वैरायटियाँ गायब होती जा रही हैं या दुर्लभ हो गई हैं, उनको संरक्षित करके आप लोगों तक मैं भेजने का भी प्रयास करता हूँ। उसमें काफ़ी सारी, इसमें देखिए जो है बढ़िया सरसों के खेतों में फूल खिल चुके हैं, गेहूँ, ये सब यहाँ पे जो है ये अपने देसी बाग देखिए दिख रहे हैं, बढ़िया एकदम। इनमें जाते हैं, काफ़ी सारी जड़ी बूटियों की पहचान इनमें हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, और इसको अपनी जड़ी बूटियों को लगाने का प्रयास करिएगा, संरक्षित करने का प्रयास करिएगा। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद।